हेलो गाइस, मेरा नाम हर्षित है। आज मैं आपको बताऊंगा एक आईएफबी की और फुली ऑटोमेटिक मशीन कैसे यूज़ करते हैं। इसको यूज़ करना बहुत ही इजी है। आइए मैं आपको इसके बारे में बताता हूँ। इसके साथ में आते हैं दो पाइप। एक पाइप पानी भरने के लिए आता है और एक पाइप जो पानी निकालने के लिए आता है मशीन से। जो पहला पाइप आएगा जो पानी डालने के लिए आता है, उसको आपको नल से कनेक्ट करना है इस पीछे होल में। ये हॉट के लिए और ये कोल्ड के लिए। और दूसरा पाइप यहाँ लगेगा जो पानी निकालने के लिए। इसमें यहाँ पे आपका सर डलेगा और यहाँ से इसको ओपन करेंगे आप और इसको ओपन कीजिए। यहाँ पे जो कचरा होता है, कपड़े धुलते हैं उसके बाद का, वो यहाँ पे होता है। इसको साफ करने के बाद इसको वापस यहाँ इंसर्ट कर दीजिए। आइए मैं आपको बताता हूँ इसके प्रोग्राम्स के बारे में। यहाँ से पावर ऑन कीजिए। ये वाटर लेवल सेट करने के लिए यहाँ से आपको वाटर लेवल सेट करना है। 1 2 3 4 और 5 6 ऐसे वाटर लेवल सेट कर सकते हैं। जितने आप कपड़े धोने हो उस हिसाब से आपको वाटर लेवल सेट करना पड़ता है इसमें। और उसके बाद आता है डिले, 1 आवर 2 आवर ये सेट करने के लिए आता है इसमें। उसके बाद आता है फंक्शंस। फंक्शन में पहला फंक्शन आपका सोप। अगर आपको कपड़े भिगोने हो तो इस मशीन में भिगो सकते हैं। दूसरा वॉश करने के लिए ये रिंस, इस साफ़ पानी से वापस धुलते हैं इसमें कपड़े रिंस से। और ये स्पिन, कपड़े ड्राई करने के लिए। ये सारे फंक्शन आपको एक साथ यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आता है टक क्लीन। ये आपके रेगुलर यूज़ नहीं होता, ये 3-4 महीने में एक बार यूज़ कीजिए। यहाँ पे जो साइड में कचरे फंस जाते हैं इसको क्लीन करता है ये टंग क्लीन। उसके बाद आता है आपका एयर ड्राई। इसमें पानी का यूज़ नहीं होता, इसमें हवा से कपड़े ड्राई होते हैं। एनर्जी सेविंग, इसमें वाटर का यूज़ कम होता है, एनर्जी सेव करता है, इसलिए फंक्शन है। ये स्पेशल फंक्शन है थोड़े। उसके बाद आता है नॉर्मल प्रोग्राम में। इसमें पहला है नॉर्मल वॉश होगा इससे। इसमें जल्दी वॉश होगा। जो आपके कम कपड़े हों, जो कम मैले कपड़े हों, उसको धोने के लिए होता है ये। इसमें से पानी निकलेगा आपका इस सिल्क के कपड़े धोने के लिए। ये फाइन वॉश में आपको अच्छे कपड़े धुलेंगे, सही साफ धुलेंगे, अच्छे से सर्फ वगैरह निकल जाएगा इसमें। बल्कि ऑप्शन है इसमें, आपके शॉर्ट्स हो गए, आपके बच्चों के कपड़े हो गए, वो धोने के लिए है। जीन्स में जो हैवी जीन्स होती है, मैली जीन्स होती है, उसके लिए ऑप्शन है। फिर आता है डेलिकेट ऑप्शन, नाजुक कपड़े धोने के लिए। और लास्ट में वाटर सेव फंक्शन। ये वाटर सेव आपको सेम वैसा ही है, एनर्जी सेविंग वाला। इसमें पानी का यूज़ कम होगा और जल्दी से कपड़े धुल जाएंगे। फिर लास्ट में आता है आपको टेम्परेचर सेट करने का। ये कोल्ड टेम्परेचर सेट कर सकते हैं, हॉट कर सकते हैं, या दोनों भी कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ से आपको नल पूरा खोल देना है। जब आप यूज़ करें इसको, मशीन को पूरा खोल दीजिए। उसके बाद मैं एक बार वाटर लेवल सेट करता हूँ। उसके बाद यहाँ से आपको सर्फ में डाल के यहाँ से प्ले कर देना है, तो यहाँ से आपका पानी आना स्टार्ट हो जाएगा। देखिए, और उसके बाद आपको इसमें चाइल्ड लॉक का फंक्शन भी है। इसमें चाइल्ड लॉक के लिए आपको वाटर लेवल और प्रोग्राम दोनों को एक साथ दबाना है, तो चाइल्ड लॉक का फीचर भी स्टार्ट हो जाएगा। थैंक यू गाइस। आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। मैं आपके लिए ऐसे वीडियोज़ लाता रहूँगा।